अरे हाँ, तो लड़का पढ़ के आने वाला है, चलो कुछ टिकट बना देते हैं और लड़का आएगा पढ़ाएगा। अरे इस टिकट में कुछ सामान डाल देता हूँ और खिलौना भी। अरे तो इस वाले में पंखा डाल देता हूँ, इस वाले में मीठा वाला चटनी। जी हाँ, इस वाले में तो ठंडा रख देता हूँ, इस वाले में चॉकलेट और इसमें एक स्पाइडरमैन। हाँ, इस वाला खाने में स्पिनर को डाल देता हूँ, इस वाले में मिठाई को, इस वाले में फुलौआ को। हाँ, इस वाले में स्पाइडरमैन को और इस वाले में छोटा स्पाइडरमैन को रख देता हूँ, इस वाले में हाथी को। जी हाँ, इसमें सुअर को भी डाल देता हूँ और चार गुड़िया को भी डाल देता हूँ। देखता है किसमें पड़ता है ये सब सामान। अरे तो टिकट में इतना सामान डाल दिया हूँ कि लड़का देखकर बहुत खुश हो जाएगा और पढ़ाएगा।